अस्सलाम वालेकुम भाईजान। ये दोस्तों जा रही है पिंडी, माशाल्लाह पिंडी जा रही है। बकरी बिल्कुल अच्छी है, ये बिल्कुल आउटर नस्ल की है। बीतल है, ये बीतल माशाल्लाह बिल्कुल अच्छी है। शान अली गोड फार्म, ठीक है। आपको ये अच्छी बकरी है। ये गाड़ी का नंबर है, आपको बता दें, ये गाड़ी का नंबर है। सही है बात, देखो सही है माशाल्लाह। ये गाड़ी जा रही है, सामने भाईजान ये जा रही है पिंडी, ठीक है माशाल्लाह बिल्कुल अच्छी है। बीतल उत्ते मिल सक रहा है, उत्ते ठीक है। ये जा रही है माशाल्लाह बिल्कुल अच्छी है। बस बंद कर रहे टेकियो साहब, दे रहे हैं आप माशाल्लाह अच्छे से जा रही है। बस कर आधा